तो कल रात बहुत ज्यादा बारिश हुई और सुबह सुबह मौसम ठंडा हो गया है। और यह देखो आज कितना सुंदर गुलाब खिला है गमले में। तो मुझे आज जाना है सीएमपीएफ ऑफिस इस ठंड में कुछ काम से, जिसके लिए मैं सबसे पहले होने देता हूँ नहाने के लिए गर्म पानी। देखो बेड का यह हालत देखकर मैं चलाता हूँ अपना मैजिक और मेरा बेड ठीक हो जाता है। फिर मैं प्लेट में लेता हूँ सुबह का नाश्ता, क्योंकि बाहर खाली पेट नहीं जाना चाहिए। फिर नहा धोकर हो जाता हूँ मैं ऑफिस जाने के लिए तैयार। फिर मैं लेता हूँ ये इंपॉर्टेंट पेपर, अपना फोन, बाइक का चाबी। फिर घर से निकलकर देखता हूँ मौसम अब भी बारिश वाला है, फिर भी अपने को तो जाना तो पड़ेगा। फिर मैं स्टार्ट करता हूँ अपना विमान और ठंड से कांपते हुए मैं पहुंच जाता हूँ ऑफिस।